तो दोस्तों जैसा कि आप सबने देखा कि ये वाला जो मैं बैकग्राउंड म्यूजिक यूज करता हूँ, ये आप लोगों का काफ़ी कमेंट्स रहता है कि मोहित भाई इस म्यूजिक का क्या नाम है, हमें कहाँ से मिलेगा। तो दोस्तों ये भी नो कॉपीराइट म्यूजिक है, इसमें भी आपको फ्री पैसा नहीं लगता है, फ्री में मिल जाएगा। ये भी मैं बता दूंगा आपको कहाँ से मिलेगा और इसका क्या नाम है। तो वीडियो पे बने रहिए एंड तक। एंड दोस्तों अगर चैनल पर नए तो आप लोग सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि दोस्तों आपको यूट्यूब से रिलेटेड ऐसी वीडियो इस चैनल पर मिलती रहती है। चलेगा आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों चलते हैं, मैं बताता हूँ सबसे पहला तरीका जहाँ से आपको नो कॉपीराइट म्यूजिक मिलेगा। आपको यहाँ पर पैसा भी पे नहीं करना है, ना ही आपको कुछ करना है, लेकिन एक चीज़ करना होगा जो मैं अभी आपको बताऊंगा वीडियो पे। ठीक है, तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ। तो अभी आप लोग देख सकते हैं मेरा स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन हो चुका है। यहाँ पर मैं